नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कॉफसेट सिरप के बारे में। कॉफसेट सिरप क्या क्या इसके यूजेस हैं, क्या क्या इसके बेनिफिट हैं, यानी कि कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है, क्या क्या इसके फ़ायदे मिल सकते हैं आपको, किस किस रोग में इसका इस्तेमाल करना है, किस तरीके से करना है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसकी कंपनी है और क्या क्या इसके बीच में पड़े हुए कॉम्पोनेंट है। इन सभी चीज़ों के बारे में, इस सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक गुजारिश करना चाहूँगा कि हमारी इस वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक जरूर देखें, ताकि आप इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में और अधिक जानकारी ले सकें और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सकें और इसका बेनिफिट आपको मिल सके। इसलिए दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें। बात करेंगे दोस्तों कॉफसेट सिरप के बारे में, तो ये आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, किसी भी रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं, कहीं से भी आप लोग इसे खरीद सकते हैं। अब दोस्तों, फ़ायदों के बारे में बात करें कि आपको क्या क्या इसके फ़ायदे मिल सकते हैं, ये सिरप आपको क्या क्या फ़ायदे दे सकता है। तो दोस्तों, ये जो सिरप है स्पेशली कफ सिरप है, जैसा कि उसके ऊपर मेंशन है। कोल्ड एंड कफ फार्मूला है। अगर आपको किसी भी तरीके का ज़ुकाम है, खांसी है, नज़ला है, या फिर आपकी जो छाती है वो उसमें जमावट है बलगम की, तो वहाँ पर आप लोग इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। कफ में भी आपको जो कफ है, ये सिरप बाहर निकालेगा और आपको रिलीफ देगा। चाहे आपको कोल्ड है, चाहे आपको कफ है, दोनों में आप सिरप का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करेंगे इसके यूज़ करने के तरीके के बारे में कि कैसे आप लोगों को इसका इस्तेमाल करना है। तो इसका आपको इस्तेमाल, अगर आप 10 साल से ऊपर की उम्र के हैं, तो 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्म पानी के साथ अगर आप इसे लेते हैं तो यकीन मानिए आपको और ज़्यादा बेनिफिट ये सिरप देगा। लेकिन अगर आपको कोई और गंभीर बीमारी है, किसी तरीके की बीमारी से आप ग्रसित हैं, तो आप अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। इसे यूज़ करने से पहले आपको आपका डॉक्टर आपकी बीमारी के हिसाब से प्रेस्क्रिप्शन करेगा, प्रेस्क्राइब करेगा, उसके बाद आप लोग इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके कंपोनेंट के बारे में कि क्या क्या चीज़ें इसमें डली हुई हैं, कितने कितने जी में इसमें डली हुई हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें डेक्स्ट्रोमिथोर्फन पड़ा हुआ है 10 mg में, फिनाइलफिनामिन पड़ा हुआ है 5 mg में, और क्लोरोफिनामिन मिलेट के साथ पड़ा हुआ है 2 mg में। ये जो तीनों चीज़ें हैं, ये आपकी कफ को, आपकी खांसी को ख़त्म करती है हमेशा हमेशा के लिए और आपको रिलीफ देती है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में। तो ये देखिए दोस्तों, ओरिसन ये कंपनी का ब्रांड है, बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। प्राइस की बात करें तो 55 यानी कि 55 रुपये में आपको कहीं से मिल जाएगा। कहीं से भी आप लोग इसे 55 रुपये में खरीद सकते हैं। एक्सपायरी इसकी लगभग 2 साल की होती है दोस्तों। हमेशा एक्सपायरी देखकर ही आप मेडिसिन को खरीदिए। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके रिव्यू के बारे में कि कैसा अंदर से सिरप दिखता है। तो ये देखिए दोस्तों, आपको इस पैक के अंदर ये सिरप मिलेगा। आपको अगर आपको देखना है कि कितने ml आपको दवाई लेनी है, तो ये देखिए इस पे मेंशन है सारा कुछ। इस पे देख के आप मेडिसिन ले सकते हैं। इसको यहाँ से सील्ड बंद है नहीं, आप ये देख सकते हैं, उसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये मेडिसिन, ये सिरप किसी और के भी काम आ सके, कोई और भी इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सके। दोस्तों, इस चैनल पर मेडिसिन से रिलेटेड अलग अलग वीडियो डालते हैं हम हर रोज़। अगर आप मेडिसिन के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं, नॉलेज लेना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो में कुछ पूछना हो तो कॉमेंट जरूर करें। 24 आवर के अंदर आपको आपके कॉमेंट का जवाब हम जरूर देंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।